इस कबूतर में ऐसा क्या खासियत है जिसको 14 करोड़ रुपए में बेचा गया है। इस कबूतर की खासियत जान के आपके होश उड़ जाएंगे। इस कबूतर का नाम है न्यू किंग, जो कि ब्लेजियन प्रजाति का कबूतर है। आइए इसकी खासियत जानते हैं। ये कबूतर बहुत तेज उड़ सकते हैं। ये रेसिंग कबूतर 15 साल तक जी सकते हैं। ये रेस में भी भाग लेते हैं।